अस्सलाम वालेकुम। आज जबल अली में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। ये देखें, बहुत ज़्यादा काले बादल हैं और बहुत बारिश हुई है। ये पानी देखें कितना पानी खड़ा है। ये सामने गाड़ी खड़ी है। बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और अबू ज़बी, फुजीरा, दुबई, अलैन, नासुखैमा ये जगह में बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। बहुत ज़्यादा पिछले 2-3 दिन में बहुत बारिश हुई है। ये देखें कितने काले बादल हैं, कितने ज़्यादा काले बादल हैं।